हेलो दोस्तों आज हम ये एक एसी का चेक करने आए थे। इसमें क्या प्रॉब्लम है? तो इसमें ये प्रॉब्लम है कि इसका टर्मिनल वायर जो होता है कंप्रेसर पे ये ओवर हीट होकर के जल जाता है। ये इसमें काफ़ी प्रॉब्लम है, 10 दिन में लगभग चेंज करना पड़ता है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आप सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसमें ओवर हीट हो करके जल जाता है। अभी तो ये दोनों मजबूत हैं, एक जल गया तो अभी एक ये मोटा वायर लगाएंगे इसमें ताकि ओवर हीट ना हो। बाकी कंडेंसर भी साफ़ है, काफ़ी कंडेंसर भी गंदा नहीं है। ओवर हीट क्यों हो के बंद हो जाता है, ये ट्रिप हो जाता है। इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आप लोग कमेंट करके बताएं।